अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, क्या हाल चाल है जी। सारे भाई ठीक ठाक हैं। लो जी प्यारे भाइयों, माशाल्लाह से 15 अदद कबूतर हैं, साफ परों पे और ब्रांड कबूतर है। अल्लाह के हुक्म से याद करेंगे जिस भाई के पास जाएंगे। ये देखिए जी माशाल्लाह, परिंदे चेक करें आप, एक से एक परिंदा है, आउट क्लास स्टैंडर्ड के। ठीक है जी, जिस भाई की समझ में आए मेरे साथ रब्ता करे। लोकेशन लाहौर शहर, कारगोवाल, पाकिस्तान। मेरे भाई बिल्कुल न्यू परों पे है, किसी के पर पुराने नहीं है। ठीक है जी, चेक कर ले। ज़्यादा तादाद टैडियों के, और टैडी ऐसे हैं चाहे जोड़े लगाएं, अल्लाह के हुक्म से नयाब चीज़ें हैं, नयाब। चेक करें आप, ये नर मादी बैठे हुए हैं, ये मादी है टैडी, पीछे नर है। चेक करें आप।